तो बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के अंदर। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप जियो सिनेमा ऐप को यूज करते हैं और जियो सिनेमा ऐप के अंदर आप कोई मूवी देखते हैं, कोई सीरियल देखते हैं, तो सीरियल देखते समय आपको जियो सिनेमा ऐप में ऑडियो नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप जियो सिनेमा ऐप में साउंड प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए बहुत ही आसान सा सोल्यूशन आपको बताने वाला हूँ। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आप सर्च बार पर क्लिक करके वहां पर आप टाइप करेंगे जियो सिनेमा। टाइप करने के बाद आपको सर्च करना है और सर्च करने के बाद आपको देखना है कि अगर आपके जियो सिनेमा ऐप में कोई अपडेट आया है तो अपडेट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों हो सकता है आपने काफी दिनों से जियो सिनेमा ऐप को अपडेट नहीं किया हो, तो उसकी वजह से भी आपको जो है प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो आपको जियो सिनेमा ऐप को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद भी अगर आपके जियो सिनेमा ऐप में ऑडियो प्रॉब्लम आपको आती है तो मैं आपको सेकंड ट्रिक बताता हूँ। आपको क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करना है और सेटिंग ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स एंड परमिशन। हो सकता है आपके फ़ोन में ऐप से रिलेटेड हो, तो जो भी ऐप से रिलेटेड है वहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपको ऊपर में ऐप मैनेजर पर क्लिक करना है। ऐप मैनेजर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन की सभी एप्लीकेशन आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर जियो सिनेमा ऐप को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर आपको जियो सिनेमा ऐप पर क्लिक करना है और जियो सिनेमा ऐप पर क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा। स्टोरेज पर आप क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लियर डाटा, ठीक है, या फिर आपको क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन मिलेगा, तो क्लियर डाटा पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपको बैक आना है और बैक आने के बाद अब आपकी जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो आपको मैं थर्ड ट्रिक बताता हूँ। आपको जियो सिनेमा ऐप पर लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद आपको ऐप इन्फो पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन पर आपको क्लिक करना है। परमिशन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखना है कि आपकी जियो सिनेमा ऐप की परमिशन अलाउ है या नॉट अलाउड है। अगर नॉट अलाउड है तो यहाँ से इसको अलाउ कर लेंगे, 1 बाय 1 क्लिक करेंगे और उसके बाद आप जो है सभी परमिशन को इस तरीके से अलाउ कर लेंगे। ठीक है, जैसे कि हम लोकेशन पर क्लिक करते हैं, उसके बाद अलाउ करते हैं और यहाँ से बैक आते हैं और माइक्रोफोन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम इसको भी अलाउ कर देंगे। इस तरीके से आपको सभी परमिशन को अलाउ करना है। उसके बाद जो आपकी जियो सिनेमा ऐप में ऑडियो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता है फिर एक नई वीडियो के साथ। तो वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।